दोस्तों बात करते हैं बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। इसके अंदर डाइफेनाहाइड्रामिन, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट और एथेनॉल आता है। दोस्तों ये सिरप मुख्यतः खांसी में यूज ली जाती है। इस सिरप का यूज सर्दी जुकाम के लक्षण, गले में खराश होने पर भी किया जा सकता है। इस सिरप का सेवन करने से आपको थोड़ी बहुत नींद आ सकती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।